इस वाले बैठाइए। देखिए यहाँ रखा है, हाथ निकाला, पकड़ ला, हाथ पकड़ा, बस। ये है, ये ऐसे रही। थोड़ा एकदम बॉडी ढीला रखा, पकड़ के रखिए भाई साहब, इसको पकड़ के रखिए, आप थोड़ा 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 ना, एकदम थोड़ा सा ढीली रहेगी बॉडी, एकदम बॉडी ढीला। सांस खींचिएगा, छोड़िए, बांधिएगा नहीं, बस। और घुमाते, तो मोड़िए आप। ये हाँ, पैर सीधा रखिए नीचे वाले पे, और सीधा करिए, पैर नीचे वाला खींचिए। ये हाँ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये देखिए यहाँ दर्द हो रही है, हाँ। ये रुक जाइए आप, एकदम बिल्कुल इसमें छोड़िए जैसे थे। पकड़ ला हाथ, इसको इधर करिए, गर्दन में घुमा के रखिए आराम से, बस। बिल्कुल बॉडी फ्री रहनी चाहिए। एकदम बिल्कुल ढीला, बहुत अच्छा, बस। सीधा लेटिए, लेटिए, छोड़िए, ढीला छोड़िए, छोड़िए, छोड़िए ढीला, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। ढीला, बस, बस, छोड़िए, रुक जाइए आप। ढीला, इसको ढीला रखिए, ढीला रखिए, हाँ, चलाइए, करवट रहिए, करवट रहिए, छोड़िए, हाँ, हाँ, छोड़िए ढीला, छोड़िए, छोड़िए, सीधा लेटा, सीधा हो जाइए, रुक जाओ, ऐसे उठाओ, मैंने उठाइए, हाँ, ये रहता है ना, हाँ, खड़ा आइए, नीचे उतरिए, आइए, बहुत अच्छा, ठीक है अब, कम हुआ, बस ठीक, बस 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 हो गया। आ जाइए आप, इधर आइए, बस कितना, बैठ जाइए अब, आइए आराम से।